आइए जानते हैं गर्भाशय बच्चेदानी से गैस की आवाज आना। बच्चेदानी गर्भाशय से गैस की आवाज आना एक सामान्य स्थिति है जिसे योनि गैस वजाइनल गैस कहा जाता है। ये तब होती है जब योनि में हवा फंस जाती है और फिर बाहर निकलती है, जिससे आवाज आती है। यह आमतौर पर हानिरहित होती है और इसके लिए किसी इलाज की आवश्यकता नहीं होती है। योनि गैस के कारण शारीरिक गतिविधियां, व्यायाम, यौन गतिविधि या प्रसव के बाद योनि में हवा फंस सकती है। हार्मोनल परिवर्तन गर्भावस्था के दौरान हार्मोनल परिवर्तन के कारण जैसे प्रोजेस्टेरोन का स्तर बढ़ना, पाचन धीमा हो सकता है और योनि में गैस जमा हो सकती है। अन्य कारण एंडोमेट्रियोसिस, फाइब्रॉइड या गर्भाशय संक्रमण भी योनि गैस का कारण बन सकते हैं। योनि गैस के लक्षण योनि से चरमराहट या पेट फूलने जैसी आवाज आना। यह आवाज आमतौर पर बिना किसी गंध के होती है। कुछ महिलाओं को ये स्थिति शर्मनाक लग सकती है, लेकिन यह एक सामान्य स्थिति है।